ये गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी, इसको हमने स्टार्ट किया है। ये इसी तरह से गाड़ी मिसिंग आ रही है। रेस नहीं ले रही। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले दुरूद शरीफ अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि वसल्लम तस्लीमा। डियर फ्रेंड, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब भाई खैर वाफियत से होंगे और मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करता हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे। ये सिटी है 17-18 मॉडल। गाड़ी जो है ना स्टार्ट नहीं हो रही है। इसकी कंडीशन जो है ना आपको अभी पता चल जाएगी। ये देखें, सारी जो है ना मेंगनियाँ पड़ी हुई हैं चूहों की। तो अल्लाह खैर करे, अल्लाह करम करे कि जो है ना ये इसका फॉल्ट भी जल्द पकड़ा जाए और गाड़ी जो है ना स्टार्ट हो जाए। तो देखते हैं कि क्या बनता है। गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। कितने दिन ठहरी रही है ये गाड़ी? ये महीना डेढ़ महीना थी। अच्छा, महीना एक हो गया गाड़ी जो है ना इधर इन्होंने ठहराई है, खड़ी रही है। के वोल्टेज जो है वो चेक कर रहे हैं, 2.1 वोल्ट किया है हमने डायरेक्ट स्टार्ट। तो अभी जो है ना इंजन इसका स्टार्ट है। ये गया तो साउंड भी आ रहा होगा। तो मैं बताता हूँ, इसके जो है ना फ्यूल पंप में कंटिन्यूटी नहीं जा रही। ये इसके फ्यूल पंप की वायर है, ये सामने। तो ऊपर से जो है ना इसकी ये वायर बनती है इधर इस कनेक्टर में वायर बनती है। तो जो है ना हमने इधर से इसको जो है ना करंट दी है इधर से, ठीक है, इग्निशन का। और पीछे जो है ना इसमें ग्राउंड भी नहीं जा रहा है, ना ही इसमें करंट जा रहा है और ना इसमें ग्राउंड जा रहा है। फिर हमने इधर से जो है ना जिसका जो बोल्ट होता है, अब गाड़ी जो है ना स्टार्ट है, इसका जो प्रॉपर फॉल्ट है ना वो ढूंढेंगे कि गाड़ी में क्या मसला है। तकरीबन मुझे इसके जो है ना फ्यूज़ बॉक्स में या डैशबोर्ड के अंदर कोई वायर जो है ना वो ब्रेक है, जिसकी वजह से गाड़ी जो है ना स्टार्ट नहीं होती है। बाकी चल कर देखते हैं और आपके साथ शेयर करते हैं कि इसमें जो है ना क्या मसला है। अब ठीक हो गई, अब रेस भी लेगी है, देखना। हटाओ, दोबारा अब उसी तरह करने लगेगी। अब इसको मैं रेस दूंगा, वो देखिए उसी तरह करना। अब रेस नहीं ले रही है, कोई रेस नहीं ले रही। मलिक साहब जो है ना अभी इसकी वायर शायद ढूंढ रहे हैं। तो ये जो है ना इसकी कलीन वगैरह जो होती है ना, ये सारा आप देख सकते हो। इसकी जो है ना अभी सर्विस करवाएंगे हम। ये सर्विस करवाएंगे। जिस तरह से मैं आपको दिखा रहा था ना, वो वायर हटाते थे तो गाड़ी जो है ना बंद हो जाती थी, रेस नहीं पकड़ती थी। तो ये वायरिंग खोली है इधर से मलिक साहब ने। इसका जो फॉल्ट है ना, मलिक साहब कहते हैं कि मुझे मिल गया अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, ये ओए ये कौन सी वायर है इधर जो आ रही है? ये आपकी वायर, ग्राउंड वाली जी। दिखाओ। ये जो है ना ग्राउंड वाली वायर जो है ना ये ब्रेक है। ज़्यादातर गाड़ियों का जो ग्राउंड होता है ना फ्यूल पंप वाला, वो जो है ना इसी साइड पे लगा होता है, रेयर साइड पे, इस साइड पे पीछे। चलो इसकी ये भी सीट खोल लो यार। ये हराम देखो, सामने इस जगह पर जो है ना बाट यार होता है। ये सामने ये वायर जो है ना टूटी हुई थी। अब ये एक वायर का टुकड़ा लगा कर ना मलिक जो है ना इधर लगा रहा है। ये इसकी वायरिंग है। ये सामने ये वायरिंग जो है ना, ये सामने इधर ग्राउंड लगेगा। इसकी ओके कर दिया हमने। ये बैक साइड पर आप देख सकते हो, बिल्कुल जेन्युइन। तो अभी जो है ना इसे मैं सेल्फ लगाता हूँ और इसकी कंडीशन जो है ना आपको चेक करवाता हूँ।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये अभी मैं इसका इग्निशन ऑन हो गया है, अभी मैं इसको सेल्फ लगाता हूँ। हाय गाड़ी जो है ना अभी ओके है अल्हम्दुलिल्लाह। रेस शेस दे रहा हूँ मैं। ओहो तो फ्रेंड्स मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको आपके भाई की वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बेल आइकन का बटन प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारी हर आने वाली इंफॉर्मेटिव वीडियो को बआसानी मिल सके।